morning student, how are you? Now it's time is जीके पिक्चर बुक। तो आज हम पढ़ेंगे जीके पिक्चर बुक का नेक्स्ट टॉपिक डोमेस्टिक एनिमल। तो राजे डोमेस्टिक एनिमल वो एनिमल्स होते हैं जिनको हम घर पे रख सकते हैं, जैसे डॉग, कैट, हॉर्स, रैबिट। मतलब आपने देखा होगा कि कई घरों में जाते हो तो डॉगी होता है ना, देखते हो आप। कई घरों में काऊ भी होती है और रैबिट भी होता है, कुछ घरों में पैरट भी। तो वो क्या हो गए, सारे डोमेस्टिक एनिमल्स हो गए जिनको हम घरों पे रख सकते हैं। जैसे डॉग है, वो हमारे घर की रक्षा करता है ना, इट्स गार्ड अवर हाउस, वो हमारे घरों की रक्षा करते हैं। तो वो सारे एनिमल्स कौन से होते हैं? डोमेस्टिक एनिमल। तो आज हम उन्हीं के बारे में रीड आउट करेंगे। ओके, लेट्स स्टार्ट। डोमेस्टिक एनिमल्स जिनको हम घरों में रख सकते हैं। फर्स्ट पिक्चर, हॉर्स, HORSE, हॉर्स। हॉर्स मीन्स घोड़ा। नेक्स्ट, काउ, COW, काउ, इट गिव्स अस मिल्क, है ना, ये हमें मिल्क देती है ना। नेक्स्ट, रैबिट, RABBIT, इट्स लाइक टू ईट कैरेट, इसको कैरेट खाना बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट, गोट, GOAT, गोट, इसको भी हम घरों में रख सकते हैं ना। आप बच्चों ने देखी है गोट? कई बार आप सड़कों में जाते हो ना, तो ये सड़कों में आपको कई बार देखने को मिलती है गोट। कैट, CAT, कैट, इट साउंड इज लुक लाइक म्याऊ, म्याऊ, ये तो आपने घरों में देखी होगी ना, कैट। नेक्स्ट, शीप, SHEEP, शीप, जिसको बोलते हैं भेड़। शीप, इट गिव्स अस वूल, जो हम सर्दियों में स्वेटर पहनते हैं ना, तो इसकी स्किन से जो निकलता है ना, जो वूल, उसी से बनते हैं। ठीक है, इट गिव्स अस वूल। नेक्स्ट, कैमल, CAMEL, कैमल, इट इज अ शिप ऑफ डेजर्ट, इसको रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। डोंकी, DONKEY, डोंकी, डोंकी मीन्स गधा। यह भार ढोने, जैसे कि बहुत भारी सामान होता है जो हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं लेके जा सकते, तो पहले इसका इस्तेमाल किया जाता था। जैसे अब तो बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं जो हैवी सामान होता है वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकती है, पर पहले क्या होता था, डोंकी का यूज किया जाता था। डॉग, DOG, डॉग, ये भी आपने देखा होगा घरों में भी, और आप गलियों में भी जब जाते हो या देखते हो आसपास, तो अपने आसपास ये हमें दिखाई देते हैं, डॉग। तो ये सारे डोमेस्टिक एनिमल्स हैं जिनको हम घरों में रख सकते हैं या अपने घरों के आसपास देखते हैं। हॉर्स, काऊ, रैबिट, गोट, कैट, शीप, कैमल, डोंकी, डॉग। ओके, तो ये था हमारा आज का डोमेस्टिक एनिमल। तो आपने इन सभी पेजेस को घर पे बैठकर अच्छे से पढ़ना है। ओके, गुड बाय।